दोस्तों, आयुर्वेद दो शब्दों से बना है, आयु प्लस वेद, यानी जीवन विज्ञान, साइंस ऑफ लाइफ। ये सिर्फ रोग की चिकित्सा तक सीमित नहीं है, ये हमें जीवन जीने का ज्ञान भी देता है। नमस्कार, मैं ऋचा भाटी आप सभी का स्वागत करती हूँ आरोग्य में। और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है वैद्य दीपक कुमार जी, जो हमें आयुर्वेद के बारे में और ज्यादा जानकारी देंगे। इससे पहले कि हम उनका स्वागत करें, आइए दिखाते हैं हमारी आज की खास रिपोर्ट। चिकन पॉक्स यानी छोटी माता वेरिसेला जोस्टर वायरस से फैलने वाली एक संक्रामक बीमारी है। यह बहुत ही संक्रामक होती है और संक्रमित निःसृत पदार्थों को सांस के साथ अंदर ले जाने से फैलती है। चिकन पॉक्स के संक्रमण से पूरे शरीर में फुंसियों जैसी चकतियां विकसित हो जाती हैं, जो दिखने में खसरे की बीमारी की तरह भी लगती हैं। आयुर्वेद में इस बीमारी को लघु मसूरिका के नाम से जाना जाता है। सामान्यतः ये बीमारी बच्चों में अधिकांश पाई जाती है। इसके प्रमुख लक्षण पैरों और पीठ में दर्द, हल्का बुखार, खांसी, भूख में कमी, सर दर्द और उल्टियां हैं, जिसके बाद 24 घंटों के अंदर पेट या पीठ के साथ चेहरे पर लाल खुजलीदार फुंसियां उभरने लगती हैं, जो बाद में पूरे शरीर में फैल जाती हैं। इसके साथ ही साफ सफाई का विशेष ध्यान रखना चाहिए और अम्लीय फल जैसे संतरे, खट्टे और नमकीन खान पान का सेवन नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की खास रिपोर्ट चिकन पॉक्स के बारे में। इसके बारे में और ज्यादा जानकारी के लिए आइए स्वागत करते हैं हरिद्वार कनखल के जाने माने वैद्य दीपक कुमार जी का। वैद्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है आरोग्य में। वैद्य जी, हमारी आज की जो खास रिपोर्ट है उसमें हमने अपने दर्शकों को चिकन पॉक्स के बारे में अपनी खास रिपोर्ट दिखाई। मैंने अपनी लाइफ में जब मैं छोटी थी तो ये सुना है, हर किसी से सुना है कि इंसान को लाइफ में एक बार चिकन पॉक्स जरूर होता है। कितनी सच्चाई है इस बात में और ऐसा क्यों है? ऋचा जी, ये एक तरह का वायरल इन्फेक्शन है जो अक्सर जब सर्दियाँ जाती हैं और गर्मियाँ आती हैं, यानी कि मार्च अप्रैल के समय बहुत तेज़ी से फैलता है। और ये ज़रूरी नहीं कि सबको एक बार हो। इसमें लिखा है कि आयुर्वेद में कि ये एक बार होता है, लेकिन बड़े दुख की बात है कि मैं ऐसा देखता हूँ कि अब कई बार बहुत से मरीज जिनको दो बार हो चुका। पहले ये छोटे बच्चों में होता था, लेकिन अब बड़े दुख की बात है कि ये बड़ों को और बुजुर्गों को भी ये बीमारी होने लगी। पहले ज़िंदगी में सिर्फ एक बार होकर के आदमी निमट जाता था, ये सोचता था कि अब दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन अक्सर अब मैं रिपीट इसको देखता हूँ। दूसरा, इस बीमारी में ज़रा सी लापरवाही कभी आगे के लिए दिक्कत दे देती है और इसमें बहुत सावधानी की ज़रूरत होती है। अक्सर इस बीमारी में दाने तो निकलते ही हैं, बुखार भी आता है। बहुत से लोग बुखार ज़रा सा होने पर ही इंग्लिश दवाई पैरासीटामोल इत्यादि लेना शुरू कर देते हैं, जबकि इस बीमारी में बिना डॉक्टर की सलाह के कोई दवा नहीं लेनी चाहिए। और कई बार बुखार जब रुक जाता है तो अक्सर ये उपद्रव दिखाता है और बुखार लंबे समय तक नहीं टूट पाता। आयुर्वेद में कहा है कि जब तक बुखार तेज ना हो, ये बीमारी पूरी तरह से उभर कर नहीं आती। इसलिए इस बीमारी में बहुत धैर्यपूर्वक, नियम पूर्वक और चिकित्सक के अनुसार ही करनी चाहिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। इसी के साथ हम आपसे और जानकारी लेना चाहेंगे इसके बारे में, लेकिन हमारे कॉलर जुड़ चुके हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो। हाँ जी, सोनिया बात कर रही हूँ जिम्बाला से। बहुत बहुत स्वागत है आपका। वैद्य जी से क्या जानना चाहती हैं आप? हाँ जी, ये फेस की एलर्जी के लिए पूछना था। जी जी, बताइए क्या सवाल है आपका? मेरी गुड़िया की जो चीन है ना, उसपे ना ब्लैक ब्लैक सी एलर्जी है जी, और पिंक ये। आपकी बिटिया की उम्र कितनी है? उसकी 23 साल है। 23 साल। उसको कब्ज तो नहीं रहती बहुत ज्यादा? हाँ जी। क्या बहुत ज्यादा उसको कब्ज तो नहीं रहती? पेट साफ रहता है उसका? नहीं, पेट साफ नहीं रहता उसका, कभी जैसे कभी होता है कभी नहीं। ठीक। उसका मासिक कैसे है? वो भी अब उसको डॉक्टर ने थायराइड की प्रॉब्लम बताई थी, उसकी वजह से कुछ कम है। उसकी थायराइड की दवाई चल रही है? हाँ जी, ली तो है अभी थायराइड की दवाई। उसका थायराइड कौन सा है? हाइपो है या हाइपर है? वजन बढ़ाने वाला है या वजन घटाने वाला है? बढ़ाने वाला है। उसका कितना निकला था? अभी शुरुआत ही है उसकी। नहीं, शुरुआत तो है, पर उसका कितना निकला था? मैंने इतना पूछा भी नहीं, अभी कॉलेज में है ना बिटिया। ठीक, कोई बात नहीं। और उसको और कोई दिक्कत?
हाँ जी, उसको और कोई दिक्कत? बस यही है। ठीक। बहन जी, थायराइड के अंदर सबसे पहले हमारा पाचन तंत्र डिस्टर्ब होता है और हाँ जी। अक्सर इस बीमारी में भूख बहुत ज्यादा लगती है। हाँ, भूख तो लगती है उसको। जी। हाँ। उसको कब्ज रहने लगेगी और मासिक अनियमित हो जाएंगे, बाल टूटना शुरू हो जाएगा, पल्पिटेशन हो जाएंगी, शरीर में सूजन आने लगेगी और कई बार कंसीव नहीं होता। कंसीव हो तो मिसकैरेज होने के चांस बहुत रहते हैं। मिसकैरेज ना हो तो बच्चा विकलांग होने के चांस रहते हैं। ये बीमारी वैसे तो छोटी है लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत ज़्यादा हैं और इस बीमारी में थायराइड का कंट्रोल होना अति आवश्यक है। यदि थायराइड कंट्रोल होगा तो उसका पाचन तंत्र ठीक होने लगेगा। थायराइड के लिए आप जो दवाई ले रहे हैं, मुझे नहीं मालूम आप कितना थायराइड है और उसको कितना दिक्कत है, लेकिन फिर भी यदि मैं कहूँगा कि कुछ समय आयुर्वेदिक दवाई कर लें, मैं नाम बता रहा हूँ, उसको आप मार्केट से लेके सेवन कराएं। गंडमाला कंडन रस और दूसरा कांच नार गुग्गुल और तीसरा वृद्धिवादिका वटी, इन तीनों की 2-2 गोली दिन में 2 बार सेवन करें तो मैं उम्मीद करता हूँ उसके थायराइड में निश्चित रूप से फर्क पड़ेगा। थायराइड में फर्क पड़ेगा तो उसका पाचन तंत्र ठीक होगा, पाचन तंत्र ठीक होगा तो उसके कील मुहासे, झाइयाँ इत्यादि भी, एलर्जी भी दूर होने लगेगी। आप इसके लिए आरोग्यवर्धिनी और रक्त विकार नाशक, इन दोनों की 2-2 गोली, जैसे उसका पीरियड डिस्टर्ब है, थायराइड एक बहुत बड़ा कारण है, फिर भी आप साथ में रत्न गर्भा, इन तीनों की 2-2 गोली दिन में 2 बार सेवन कराएं। मैं उम्मीद करता हूं उसके थायराइड में, उसके झाइयों में, कील मुहासे में, उसकी एलर्जी में निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। जैसे आपने कहा कि उसको कब्ज रहती है, तो कब्ज के लिए आप रात्रि में प्रतिदिन प्रवाही आहार चूर्ण 1 चम्मच नियमित रूप से दूध या पानी के साथ सेवन कराएं। उसको तले भुने पदार्थ, मिर्च मसाले कम से कम दें और पानी का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा कराएं। मैं उम्मीद करता हूं कि इस प्रयोग से निश्चित रूप से उसको लाभ मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। अपने परिवार को निरोगी रखने के लिए आप भी नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो लगातार टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। और इसी के साथ वैद्य जी, चिकन पॉक्स के बारे में हम लोग बात कर रहे थे, तो मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ, क्या चिकन पॉक्स इतनी भयंकर बीमारी है कि इससे किसी की मृत्यु भी हो सकती है? ऋचा जी, बीमारी ऐसी कोई नहीं है जिससे मृत्यु ना हो। बीमारी तो बहुत बुरी चीज़ है, लेकिन इसमें सावधानी की बहुत ज़रूरत है। एक, बुखार 2 से ऊपर हो तो ठंडे पानी की पट्टी जरूर रखनी चाहिए। इसमें कोशिश करनी चाहिए कि अन्न का सेवन ना करें। और नमक बहुत से लोग सेवन करते हैं तो पिंपल्स में, दाने में, उसमें खुजली शुरू हो जाती है, तो कोशिश करें कि नमक का सेवन ना करें। भूख लगने पर दूध, फल, मीठे बिस्कुट इत्यादि का प्रयोग ज़्यादा करें। और मैंने कई बार बताया कि सड़ंग पानी, उसको पका लें, उस पानी को धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी देते रहें। एक छोटा सा प्रयोग और बता रहा हूँ, 20 पत्ते तुलसा के, 20 नग काली मिर्च के, इसको पानी में खूब पका लें। जितना पूरे दिन में पानी पीते हो उस पानी को छान के रख लें और उस पानी में 20 ही ग्राम या तो शहद मिला लें या मिश्री मिला लें ठंडा करके, और थोड़ा थोड़ा पानी पिलाते रहें तो बुखार से भी शांति मिलेगी और उसके शरीर में जो जलन उपद्रव होंगे इससे भी निश्चित रूप से शांति मिलेगी। और नीम के गुण असीम। बिस्तर पर, चौखट पर नीम के पत्ते जरूर डाल दें और नीम घनवटी, गिलोय घन, संचमनी वटी और त्रिभुवन कीर्ति रस, इन तीनों की उम्र के हिसाब से और बीमारी के हिसाब से 1 से 2 गोली तक 2 बार सेवन कराते रहें। मैं उम्मीद करता हूं कि इसका साइड इफेक्ट सारे धीरे धीरे दूर हो जाएंगे। एक आयुर्वेदिक में और यूनानिक में एक बहुत अच्छा खमीरा इसका आता है, मोतियों का खमीरा भी कहते हैं, इसको खमीरा मरवारीद भी कहते हैं। तो थोड़ा थोड़ा उसको दिन में 2-3 बार चटाते रहें तो खसरा में निश्चित रूप से शांति मिलेगी और इसकी कोई साइड इफेक्ट नहीं होगा। रही बात मृत्यु की, कई बार बुखार बहुत तेज होने लगता है और हम ट्रीटमेंट पूरा ढंग से ना कराएं तब इस प्रकार की दिक्कत बन जाती है। इसमें खाने पीने का बहुत विशेष ध्यान रखना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। जिसमें से एक सवाल मैं लेना चाहूंगी, राघवेंद्र शुक्ला जी हैं,
एमपी से, और इनका कहना है कि इनको 12 महीने नज़ले की बीमारी रहती है, बहुत ज़्यादा परेशान है और सिर के बाल भी इनके सफ़ेद हो गए हैं। तो उसके लिए वो जानना चाह रहे हैं क्या इलाज है आपके पास। शुक्ला जी, बहुत अच्छा होगा कि आप प्रतिदिन 5 से 10 मिनट गर्म पानी की भाप लें। दूसरा, आपकी इम्यूनिटी पावर बढ़े उसके लिए मैं कुछ प्रयोग बता रहा हूँ। 10 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 10 ग्राम गोदंती भस्म और 2 ग्राम अभ्रक भस्म शतपुटी और 1 ग्राम स्वर्ण बसंत मालती, इन चारों को मिला करके आप इसकी 20 खुराक बना लें। सुबह शाम एक खुराक। आयुर्वेद की एक बहुत प्रसिद्ध अवलेह है जिसको चटनी भी कहते हैं, चित्रक हरित की। यह चटनी बहुत कड़वी है लेकिन गुणी बहुत है, और बहुत से लोग सूखी इसको बनाते हैं। सूखी इतनी लाभकारी नहीं है। गुड़ के अंदर जो चाशनी लगती है वो थोड़ी सी गीली रहती है, और चीनी के अंदर चाशनी लगा करके ये सूखी बनती है, उसके गुण कम है। आप गीली चटनी चित्रा खरीद के ले लें, उसमें मिलाकर जो मैंने आपको डोज बताई उसमें अच्छी तरह मिला लें और ऊपर से गर्म पानी का सेवन करें। साथ में हम अपनी फार्मेसी में एक चाय बनाते हैं, ब्राह्मी चाय, उसको आप अपनी डाइट में ले लें। 1-1 चम्मच 2 बार पानी में, दूध में या चाय में मिलाकर उबालकर इसको सेवन करें। आपकी इम्यूनिटी पावर धीरे धीरे बढ़ेगी। तीसरा, आप षडबिंदु तेल ले लें, दोनों नसिका में 3-3 बूंद एक बार इसको अवश्य डालें। और साथ में हम एक दवा बनाते हैं, प्रतिशाय नाशक वटी, और दूसरा सितारी वटी। इन दोनों की 2-2 गोली दिन में 2 बार, दोपहर को और रात्रि में गर्म पानी से आप इसको लेते रहें। मैं उम्मीद करूंगा आपको जो समस्या कफ की, जुकाम की है उसमें निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। और बाल कई बार सफ़ेद जुकाम के नज़ले के कारण होने लगते हैं, इस प्रयोग से आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। दही, खटाई, फ्रिज का पानी, कोल्ड ड्रिंक्स इत्यादि से आप बहुत बचें, इनको ना लें। और गर्म पानी, पूरे दिन में जितना पानी आप पीते हो, यदि गुनगुना पानी पिएंगे आपको बहुत लाभ मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी। तो दोस्तों, आप भी इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं जो लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। और वैद्य जी, आइए देखते हैं अब आपके कौन से पेशेंट हैं जिन्होंने आयुर्वेद को अपनाया। जी, मैं श्री अयोध्या श्री लक्ष्मण किला में रहता हूँ। मेरा नाम राम गोविंद दास है। तो पाँव में भी चोट था, तो पाँव का तो ठीक हो गया, मगर हाथ में जो गिर गए थे उस समय अनुभव नहीं किए, और वे धीरे धीरे मेरे हाथ में मांसपेशी में बढ़ गया। और फिर मैं हरिद्वार आया, यहाँ पर राजेश्वर शरण जी महाराज हैं सती घाट में। उन्होंने बोले कि यहाँ पर एक वैद्य जी हैं और वो ठीक कर देंगे। मैं वैद्य जी से 1 महीना से मैं इलाज में हूँ। आज हमारे हाथ में बहुत आराम है, इतना आराम है कि मैं धन्यवाद देता हूँ वैद्य जी को और आशीर्वाद भी देता हूँ। अयोध्या से राम गोविंद दास जी, और इनको गिरने से चोट आ गई थी हाथों में। काफ़ी जगह इन्होंने इलाज करवाया, काफ़ी स्वेलिंग हो जाती थी, मांसपेशियों में इन्हें दर्द उठता था, लेकिन इन्हें कहीं से ट्रीटमेंट नहीं मिला। वो इन्हें मिला आयुर्वेद से। तो ऐसा क्या चमत्कार किया आयुर्वेद ने? ऋचा जी, इनको मस्कुलर पेन था और इनकी मांसपेशियां फट गई थी और इनको आराम नहीं मिल पाया। क्या कारण था मैं नहीं कह सकता, लेकिन अपने आयुर्वेद के हिसाब से जो हमारे वात रोग नाशक 3 दवा मुख्यतः है, मैंने इनको शिलाजीत वटी, रामफल वटी और दशमूलघन वटी सेवन कराई। ब्लड सर्कुलेशन हुआ, मसल्स जो वीक पड़ रही थी, जो कमज़ोर थी, ब्रेक थी, उसमें लाभ मिला। और शिलाजीत एक ऐसा तत्व है जो मैं आपको बताऊं, आयुर्वेद का निचोड़ है। हड्डी यदि किसी की टूट जाए तो जुड़ती वो अपने आप ही है, लेकिन यदि हम उस समय शिलाजीत का सेवन करें तो जुड़ने की प्रक्रिया तेज हो जाती है। मैंने इनको, मसल्स में भी ये बात फॉलो होती है, तो मैंने इनको शिलाजीत वटी, रामफल और दशमूलघन, इन तीनों का प्रयोग कराया। इनको भगवान के आशीर्वाद से 1 महीने में बहुत लाभ मिला। साथ में मैंने इनको महानारायण तेल दिया और कहा इसको हल्के हाथ से मालिश करके ऊपर से गर्म पट्टी बांध लेना और दही, खटाई इत्यादि ना सेवन करना। इन्होंने ये प्रयोग करा, इनको लाभ मिला। भगवान के आशीर्वाद से काफ़ी हद तक स्वस्थ है। बहुत बहुत शुक्रिया वैद्य जी।
तो दर्शकों, आप भी इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, इन नंबर्स को सेव कर सकते हैं। कभी भी अगर आपको आयुर्वेद की जरूरत पड़ी तो इन नंबर्स पे कॉल जरूर कीजिएगा जो आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही है। हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन करने के लिए अभी टाइप करें आदर्श आयुर्वेदिक फार्मेसी। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आप टाइप कर सकते हैं आदर्श आयुर्वेदिक, और हमारा ट्विटर हैंडल है @आदर्श फार्मेसी। इन्हें आज ही ज्वाइन करें और लगातार बने रहें आयुर्वेद के साथ। फिलहाल वक्त तो चला आरोग्य में एक छोटे से ब्रेक, आप कहीं जाइएगा नहीं, हम जल्द लौटेंगे।